Hello my dear kids, how are you? I hope you all fit and fine at your home. Dear kids, welcome in your GK class. Kids, आज टीचर आपको GK की क्लास में एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करवा रहे हैं, नेम्स ऑफ बर्ड्स। आज हम नेम्स ऑफ बर्ड्स के स्पेलिंग सीखेंगे। बट किड्स, उससे पहले हम बर्ड्स के बारे में कुछ बातें जानते हैं। किड्स, आपने बर्ड्स देखे ना? There are many different kinds of birds in this world. हमारी ये जो पूरा वर्ल्ड है, ये जो पूरी दुनिया है, इसमें बहुत डिफरेंट टाइप्स के बर्ड्स हैं। दे कम इन ऑल साइजेस, शेप्स एंड ब्रीड्स। ये जो बर्ड्स है ना किड्स, वो डिफरेंट साइज के, डिफरेंट शेप के और डिफरेंट जाति के होते हैं। एंड सम बर्ड्स लिव ऑन वाटर एंड सम बर्ड्स लिव ऑन लैंड। कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जो जमीन पे रहते हैं और कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जो पानी के ऊपर रहते हैं। बट किड्स, ये जो डिफरेंट टाइप्स के बर्ड्स है ना, उसमें एक चीज कॉमन है और वो क्या है पता है? उनके फेदर्स, उनके पंख। किड्स, सारे बर्ड्स के पास फेदर्स तो है, बट उसमें से कुछ बर्ड्स फ्लाई कर सकते हैं और कुछ बर्ड्स फ्लाई नहीं कर सकते, जैसे ऑस्ट्रिच, कीवी, पेंगुइन। ये जो बर्ड्स है ना, वो फ्लाई नहीं कर सकते, हाँ, लेकिन उनके पास फेदर्स तो है। एंड ऑल बर्ड्स हैव अ बीक। सारे बर्ड्स के पास बीक भी है। किड्स, आपने डिफरेंट टाइप्स के बर्ड्स तो देखे हैं, है ना? चलो अब हम हमारा वर्क स्टार्ट करते हैं। बी रेडी विथ योर 3 नंबर GKCW एंड पेंसिल इरेजर। किड्स, नाउ स्टार्ट अवर वर्क। बी रेडी विथ 3 नंबर GKCW एंड मेंशन C.W. किड्स, अब यहाँ पे हम हेडिंग मेंशन करेंगे, नेम्स ऑफ बर्ड्स। ओके, सो राइट विथ मी NAMES, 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 names. Leave one finger space and write OF, OF. Again leave one finger space and write BIRDS, birds. NAMES, names. OF, BIRDS, birds. Names of birds. Names of birds. Kids, first we write spelling of a crow. Kids, आपने crow देखा है? Crows are found almost everywhere in the world. Kids, crow ये पूरे वर्ल्ड में आपको कहीं भी देखने को मिल जाएगा। एंड किड्स, आपको पता है क्रो इज अ मोस्ट इंटेलिजेंट बर्ड। क्रो बहुत ही इंटेलिजेंट होता है। और क्रो का कलर कौन सा होता है? ब्लैक। क्रो इज ब्लैक इन कलर। क्रो का कलर ब्लैक होता है। एंड किड्स, आपको पता है क्रो को हम क्या कहते हैं? अगली ब्लैक बर्ड। क्योंकि ये जो सारे बर्ड्स है ना किड्स, पूरे वर्ल्ड में जितने भी बर्ड्स हैं, उसमें सबसे अगली बर्ड है क्रो। अगली का मतलब क्या होता है? बदसूरत, जो अच्छा नहीं दिखता है, उसे हम क्या कहते हैं? अगली। और क्रो को अगली ब्लैक बर्ड कहते हैं। और आपने क्रो की आवाज सुनी है? कैसे साउंड करता है क्रो? आपने सुना ना क्रो कैसे साउंड करता है? और नाउ वी विल राइट स्पेलिंग ऑफ अ क्रो। और क्रो का स्पेलिंग है CROW, क्रो। CROW, क्रो। सो किड्स, इन योर नोटबुक आफ्टर हेडिंग लीव वन लाइन। हेडिंग के बाद 1 लाइन लीव करनी है। देन राइट स्पेलिंग ऑफ अ क्रो। राइट CROW, crow. CROW, crow. CROW, crow. CROW, crow. किड्स, नेक्स्ट स्पेलिंग हम लिखेंगे पैरोट का। आपने पैरोट देखा है? पैरोट इज अ वेरी ब्यूटीफुल बर्ड। पैरोट बहुत ही सुंदर होता है। एंड पैरोट हैज अ रेड बीक। लुक, पैरोट की बीक कौन से कलर की है? रेड कलर की। एंड पैरोट हैज ग्रीन फेदर्स।
पैरोट के फेदर्स ग्रीन कलर के होते हैं। और किड्स, आपको पता है पैरोट क्या खाता है? पैरोट ईट्स ग्रीन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। पैरोट ग्रेन्स अनाज खाता है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स खाता है। बट आपको ये पता है कि उसका फेवरेट फूड कौन सा है? यस, उसका फेवरेट फूड है चिली, मिर्ची। ग्रीन और रेड कलर की जो चिली आती है ना, वो उसका फेवरेट फूड है। एंड पैरोट इज अ टॉकिंग बर्ड। किस, अगर आप पैरोट को बात करना सिखाओगे, बोलना सिखाओगे ना, तो वो आपके साथ बात भी करता है, आपकी कॉपी भी करता है। एंड पैरोट लिव्स ऑन अ ट्री। पैरोट कहाँ रहता है? ट्री पे। एंड पीपल कीप इट एज अ पेट। आपको पता है पैरोट को हम घर में पालते भी हैं। आपने देखा होगा ना, कुछ लोग अपने घर में पैरोट को भी रखते हैं। यस, और पैरोट की आवाज कैसी है? पैरोट कैसे साउंड करता है? लेट्स हियर। यस, आपने सुना ना पैरोट कैसे साउंड करता है? Now we will write spelling of a parrot in our GKCW. And guess what is the spelling of a parrot? P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. Now write in your GKCW. Write P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. P-A-R-R-O-T, parrot. किड्स, ये स्पेलिंग्स न्यू है आपके लिए, तो आपको इन्हें अगेन एंड अगेन रिवाइज करना है, जिससे ये स्पेलिंग्स आपको अच्छे से लर्न हो जाए। ओके किड्स, अब हम नेक्स्ट स्पेलिंग लिखेंगे पीकॉक का। किड्स, आपने पीकॉक देखा है ना? पीकॉक इज द मोस्ट ब्यूटीफुल बर्ड इन दिस वर्ल्ड। ये जो सारे बर्ड्स है ना, उसमें सबसे ब्यूटीफुल बर्ड कौन सा है? पीकॉक। एंड द पीकॉक इज अवर नेशनल बर्ड। पीकॉक हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, अवर नेशनल बर्ड। द पीकॉक इज अवर नेशनल बर्ड। किड्स, लुक हियर। पीकॉक की नेक कैसी है? लॉन्ग। पीकॉक की जो नेक होती है ना, वो लॉन्ग होती है और उसकी आईज स्मॉल होती है। किड्स, पीकॉक के हेड पे क्राउन होता है, जो बहुत ही अट्रैक्टिव होता है, जिससे पीकॉक और भी ब्यूटीफुल दिखता है। एंड पीकॉक इज डांसिंग इन द रेन। जब बहुत बारिश आती है, बादल आते हैं, तब पीकॉक को बहुत अच्छा लगता है और वो खुश होके डांस करता है। आपने पीकॉक का डांस देखा है? चलो टीचर आपको पीकॉक का डांस दिखाते हैं और पीकॉक कैसे साउंड करता है वो भी सुनाते हैं। मजा आया ना आपको? कैसा लगा पीकॉक का डांस? यस, पीकॉक का डांस तो सबको अच्छा लगता है, राइट? ओके, नाउ वी विल राइट स्पेलिंग ऑफ अ पीकॉक। और पीकॉक का स्पेलिंग है P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। राइट इन योर CW. राइट P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। पीकॉक के स्पेलिंग को हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। P-E-A-P-C-O-C-K, कॉक, पीकॉक। P-E-A-P-C-O-C-K, कॉक, पीकॉक। किड्स, आपको भी ये स्पेलिंग को ऐसे ही लर्न करना है। P-E-A-P-C-O-C-K, कॉक, पीकॉक, पीकॉक।
PEACOCK पीकॉक। किड्स आज की वीडियो में हम ये 3 नेम्स ऑफ बर्ड्स के ही स्पेलिंग सीखेंगे। ओके चलो एक बार इसे रिवाइज कर लेते हैं। नेम्स ऑफ बर्ड्स, नेम्स ऑफ बर्ड्स, CROW क्रो, CROW क्रो, PARROT पैरोट, PARROT पैरोट, PEAP COCK कुक, peacock, PEAP COCK cook, peacock. Now I will tell you how to write these spellings in your GKCW and in your GK workbook. Kids, this is your 3 number GKCW. Dear kids, आपको भी आपकी GK की CW में ऐसे ही गुड हैंड राइटिंग में 3 नेम्स ऑफ बर्ड्स के स्पेलिंग्स लिखने हैं और उन्हें रिवाइज करते रहना है। ओके नाउ बी रेडी विथ योर जीके वर्कबुक। किड्स आपको भी आपकी जीके की वर्कबुक में पेज नंबर 5 ओपन करना है और यहाँ पे 3 नेम्स ऑफ बर्ड्स के स्पेलिंग्स कॉपी करने हैं। ओके और ये वर्क कंप्लीट करने के बाद उसकी पिक आपको आपके क्लास टीचर को सेंड करनी है। बाय बाय, टेक केयर।